हाय फ्रेंड्स, ये है होंडा की वेन्यू डीजल वेरिएंट 10। देख सकते हैं ये स्टीयरिंग कॉलम है ऊपर का। इसके अंदर टक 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 आवाज़ आ रही। ये अपना गियर जाता है, ये बम्प्स, ये वाला गियर चले जाता, ये डालना पड़ेगा। देख सकते हैं ये स्टीयरिंग रिपेयर कर रहे हैं हम अच्छा से। ओके।